स्वागत है। और अभी मैं हूँ एक खूबसूरत वादियों में, इन पहाड़ों की वादियों में। फिलहाल तो मैं एक होटल के अंदर बैठा हूँ। यहाँ पे मेरे होस्ट और दोस्त हमारे शिवम असवाल जी, ये असवाल होटल्स के मालिक हैं यहाँ पे यमकेश्वर में। आप कभी आएंगे तो जस्ट हॉस्पिटल के आ गई है। तो ये इनका होटल है, टोटल कम से कम 8-10 टेबल का ये होटल है इनका, जिसको नाइट वगैरह में ये खुद ही हैंडल करते हैं। इनके तो घर छुट्टी में है फिलहाल। तो बाकी इस चैनल को हम अभी डाल रहे हैं, देखते हैं क्या कैसा बंदा ब्लॉग की एडिटिंग चेक कर रहे हैं पहले। बाउल ऑफ पास्ता, राइट। तो ये देखो, देख रहे होंगे आप असवाल भाई, इनका व्हाइट सॉस पास्ता आ चुका है स्पेशल। इसकी डिश देखो आप, ठीक है। तो पहले मैं इसे टेस्ट करता हूँ, बताता हूँ ये कैसे बना है, ठीक है। लाइक थोड़ा मेरे को लग रहा कमी है, मतलब सेम होता ना चीज़ जो डालते हैं हम उसके ऊपर, क्या कहते हैं उसको, हमारे पिज्जा के ऊपर, तो वो हल्का टेस्ट पे आता है। कैसा टेस्ट है इसका? सही है, खाने लायक है, इतना खाने लायक है, खाने लायक है। हाँ तुमको खाने लायक है। इनका डॉक्टर ने बनाया ना, डॉक्टर, इनके डॉक्टर स्पेशल वाले। कोई आएगा इनको शेड होते ही लेना यहाँ पे। कह रहे मेरा हाथ दर्द हो गया, पैर दर्द हो गया, फिर